तो पार्ट 2 में ये होता है कि हम अपनी वीडियो को शूट करते रहते हैं, तो हमारे साथ कोई नहीं रहता है, तो हमें एक बच्ची का सहारा लेना पड़ता है। उसे थैंक यू बोलकर हम लोग निकल जाते हैं घूमने के लिए। घूमते फिरते पहुँचते हैं ऋतिक भाई के पास। यहाँ निकलता है अपनी बाइक और काफ़ी दिन हो गए थे, इसलिए स्टार्ट वगैरह नहीं हो रही थी। तो काफ़ी ट्राई करने के बाद भी स्टार्ट नहीं होती है, तो यहाँ मैं भी स्टार्ट करने लगता हूँ और फिर ट्राई करता है अंकित और इससे भी स्टार्ट नहीं होती है। देखा था ये काफ़ी मेहनत करने के बाद फाइनली इसकी बाइक स्टार्ट हो जाती है और हम लोग निकल जाते हैं पूर्वांचल घूमने के लिए। इसके हाथ में इस बाइक को पकड़ाकर मुझे लगता है मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी, क्योंकि इसने बाइक का पूरा स्केलेटर ऐड दिया था। इससे देखकर मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। तो फाइनली पहुंचते हैं और यहाँ होता है गाने का कंपटीशन, जिसे देखकर इसे बिल्कुल पसंद नहीं आता और जलने लगता है। फिर हम लोग पहुंचते हैं उस रास्ते पर जहाँ से हमें ऊपर चढ़ना था। तो ये एक खुफिया रास्ता है जिसे इन लोगों द्वारा बनाया गया जो यहाँ रहते हैं। और जैसे ही हम लोग इस 6 लाइन के ऊपर चढ़ते हैं, लाइट वगैरह चली जाती है और यहाँ पर काफ़ी तेज़ गाड़ियाँ चलती है। तो अगर आप लोग यहाँ आते हो तो बिल्कुल रोड पर मत जाना, इधर ही रहना, देख के चले जाना। तो काफ़ी देर यहाँ एंजॉय करते करते लाइट भी जाती है और काफ़ी अच्छा लगता है। वीडियो वगैरह बनाकर चले जाते हैं घर।